ये देखें जी नाज़रीन, कायद आज़म का जो वो कॉल है वो यहाँ पे लगाया हुआ है। ईद डे मैसेज दिया था बॉम्बे में 13 नवंबर 1939 को। इस्लाम के बारे में, इस्लाम क्या है? मैन हैज़ इंडीड बिन कॉल्ड गॉड्स कैलिफ इन द कुरान एंड इफ़ दैट description of man is to be of any significance, it imposes upon as a duty to follow the Quran, to behave towards others as God behaves towards mankind। इस्लाम के हवाले से ये कायद आज़म का जो वो कौल यहाँ पे नस्ब किया हुआ है। तहरीरी शक्ल में ये देखें जी, ये सामने टॉम्ब है, ये रास्ता टॉम्ब को जाता है और ये यहाँ पे जो है उसका मैसेज लिखा हुआ है।